Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome back to our class. We are discussing the sound, and in this chapter so far we have covered many topics. Today we are going to how do our ears hear. हमारे कान कोई भी साउंड कैसे सुनते हैं. तो इसके लिए आप देख लीजिए, ये हमारे कान की स्ट्रक्चर है, ये इसका बाहरी हिस्सा है. आप अगर अपने कान को इट इज़ ए फनल शेप्ड स्ट्रक्चर, फनल शेप्ड. तो ये देख लीजिए आप क्लियरली यहाँ पे है, जब साउंड वेव्स कहीं पे ओरिजिनेट होती हैं, कहीं पे प्रोड्यूस होती हैं, दे ट्रेवल एंड रीच टू आवर ईयर्स. यहाँ पे जो ये फनल शेप्ड है, ये इनको कैच करती है, इन साउंड वेव्स को ये कैच करती है. कैच करके फिर ये देख लीजिए आप, यहाँ पे एक टनल जैसी स्ट्रक्चर है, फिर इस टनल के थ्रू ये ट्रेवल करती रहती है. तो यहाँ तक कि जो हमारे कान का पर्दा होता है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ईयर ड्रम, साइंस में इसको बोलते हैं ईयर ड्रम. ये ईयर ड्रम क्या होता है? इट इज़ लाइक ए रबर शीट, स्ट्रेच्ड रबर शीट. ये एक रबर शीट जैसा होता है, लेकिन बहुत सेंसिटिव होता है. ये जब इससे ये वेव्स टकराती हैं तो ये वाइब्रेट हो जाता है, ये वाइब्रेट हो जाता है. फिर ये वाइब्रेशंस, ये वाइब्रेट हो जाता है, ये अलग से यहाँ पे वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करता है. फिर ये वाइब्रेशंस हमारे इनर ईयर तक पहुँचती है, हमारे इनर ईयर तक पहुँचती है. फिर थ्रू द impulses, through the signals, these vibrations are sent to the brain, where the brain perceives these signals, and in this way we hear the sound. We hear the sound. इस तरह हम साउंड सुन पाते हैं. तो अब हम आगे इसमें देखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ साउंड वेव्स. साउंड वेव्स की क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, प्रॉपर्टी की तरफ जाएंगे. प्रॉपर्टी में आप देख लीजिए, कोई साउंड जो होता है ये बहुत ज़्यादा लाउड होता है, और कोई साउंड जो होता है वो कम आवाज़ का होता है, लो साउंड का होता है. ये किस तरह होता है, ये क्यों होता है? कोई साउंड ऊंची आवाज़ का होता है, कोई साउंड नीची आवाज़ का होता है. तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सी चीज़ है, तो ये हम डिस्कस करेंगे थोड़ा. हम इसके लिए देखेंगे ये एम्पलीट्यूड होता क्या है. एम्पलीट्यूड आप ज़रा गौर करके देख लीजिए, यह एक साउंड वेव है, और ये साउंड वेव का ये रेस्टिंग पोजीशन है. अब ये रेस्टिंग पोजीशन साउंड जो होती है, ये ऑसिलेटरी मोशन होती है, ये जैसे ऐसे जिगजैग पोजीशन में ट्रेवल करती रहती है. इसका कहीं पे डिप्रेशन होता है और कहीं पे हाइट होती है. अब जब साउंड प्रोड्यूस होता है, अब वो रेस्टिंग पोजीशन से जितना दूर चला जाएगा, इस तरफ से भी और इस तरफ से भी, इसका मतलब है इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है. ऑन द अदर हैंड अगर आप इस साउंड वेव की तरफ देखोगे ये रेस्टिंग पोजीशन से ज़्यादा दूर नहीं चला जाता है, इधर से भी और इधर से भी. तो इसका मतलब है इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, और इस वाली साउंड वेव का एम्पलीट्यूड कम है, इसका एम्पलीट्यूड कम है. तो ये एम्पलीट्यूड होता क्या है? इट इज़ ए मेजर ऑफ डिस्प्लेसमेंट ऑफ वेव फ्रॉम इट इज रेस्टिंग पोजीशन. ये कितना डिस्प्लेस हो जाता है रेस्टिंग पोजीशन से, ये साउंड वाइब्रेशन जो होती है ये कितनी डिस्प्लेस हो जाती है रेस्टिंग पोजीशन से. रेस्टिंग पोजीशन से, रेस्टिंग पोजीशन मतलब रेस्टिंग पोजीशन से कितनी बाहर चली जाती है ये साउंड वेव, तो ये उसका एम्पलीट्यूड कहलाता है. अब जो जितना ज़्यादा रेस्टिंग पोजीशन से ज़्यादा दूर चला जाएगा, इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा होता है, और जो उससे थोड़ा कम चला जाएगा दूर, उसका एम्पलीट्यूड कम होता है. अब लाउडनेस ऑफ द साउंड, इट इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एम्पलीट्यूड ऑफ द साउंड. अब जिस साउंड वेव का एम्पलीट्यूड ज़्यादा होता है, जो साउंड वेव रेस्टिंग पोजीशन से ज़्यादा दूर चली जाएगी इन द फॉर्म ऑफ एन ऑसिलेटरी मोशन, वो साउंड ज़्यादा ऊंची आवाज़ का होता है. दैट साउंड इज़ मोर लाउडर, दैट साउंड इज़ लाउडर देन द दैट ऑफ साउंड which does not travel, which does not displayed
very much from its resting position. तो अब loudness जो होती है साउंड की, it depends upon the amplitude of the sound. amplitude of the sound, ये तो हो गया amplitude. अब फ्रिक्वेंसी होती क्या है? अब देखिए, इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ. हम एक वेव जैसी क्रिएट करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे ले लिया, ये रेस्टिंग पोजीशन है साउंड की, इस तरह. अब हम ये वेव्स बनाएंगे इस कर्व से, जैसे इस तरह. ऐसे आप देख लीजिए. ये मान लो 1 सेकंड का टाइम है और इसमें ये कितनी वाइब्रेशंस बन पाती है, ये साउंड कितनी वाइब्रेशन बनाता है एक साउंड में. अब जितनी वाइब्रेशन ज्यादा होगी या किसी साउंड में वाइब्रेशंस कम होती है, ये वाइब्रेशन की तादाद 1 सेकंड में कितनी होती है, इसी को कहते हैं फ्रिक्वेंसी. इसी को कहते हैं फ्रिक्वेंसी. द टोटल नंबर ऑफ वेव्स प्रोड्यूस्ड इन 1 सेकंड इज कॉल्ड फ्रिक्वेंसी ऑफ द वेव. इस फ्रिक्वेंसी से क्या फर्क पड़ता है, इससे क्या होता है? आप देखते हो कि श्रिलनेस ऑफ साउंड, किसी जैसे हम इंसान की ही बात लेते हैं, किसी इंसान की आवाज बारीक होती है, किसी इंसान की आवाज मोटी होती है. जैसे औरतों, लेडीज या बच्चों, उनकी आवाज, उसमें श्रिलनेस ज्यादा होती है, उनमें पिच ज्यादा होता है. उनमें पिच क्यों ज्यादा होता है? क्योंकि उनकी फ्रिक्वेंसी ज्यादा होती है. ऑन द अदर हैंड आप देख लीजिए, 1 सेकंड की वाइब्रेशंस, और ये भी दूसरे साउंड में 1 सेकंड की वाइब्रेशंस. अब जिस साउंड वेव में वाइब्रेशन ज्यादा होती हैं 1 सेकंड में, उसकी फ्रिक्वेंसी ज्यादा होती है, और जिसमें ये वाइब्रेशंस कम होती है, उनकी फ्रिक्वेंसी कम होती है. अब ये फ्रिक्वेंसी, इनका क्या असर होता है साउंड पे, ये डिटरमाइन करती है, ये फ्रिक्वेंसी डिटरमाइन करती है पिचनेस ऑफ द साउंड. पिचनेस होती है आवाज की बारीकी. जिस साउंड वेव में फ्रिक्वेंसी ज्यादा होती है, उनकी पिचनेस ज्यादा होती है, वो ज्यादा बारीक किस्म की आवाज होती है. और जिनकी पिचनेस, जैसे इंसान मेल की जो आवाज होती है वो थोड़ी मोटी होती है. वो क्यों मोटी होती है? बिकॉज दैट कंसिस्ट्स ऑफ लो फ्रिक्वेंसी साउंड. उनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो लो साउंड की होती है. तो ये हमने आज देख लिया आज की क्लास में कि हमारे कान किस तरह साउंड सुन पाते हैं, और हमने कुछ प्रॉपर्टीज देखी हैं साउंड वेव्स की. प्रॉपर्टीज में हमने पढ़ा एम्पलीट्यूड क्या होता है और फ्रिक्वेंसी ऑफ द साउंड क्या होता है. तो आज के लिए बस इतना ही. खुदा हाफिज.